मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो। अरे दीदी रुको। अरे छोटे क्या हुआ? अरे दीदी वो देखो उधर से आवाज आ रही है। मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो। अरे हाँ छोटे, आवाज तो मैंने भी सुनी। चलो पास चल कर देखते हैं। अरे दीदी यही कहीं से आवाज आ रही थी। मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो। अरे छोटे लगता है यहाँ से आवाज आ रही, जाके देखो। मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो। अरे दीदी जमीन के अंदर से आवाज आ रही है। दीदी चलो जमीन खोद के देखा जाए, इसके अंदर क्या है। अरे नहीं छोटे, यहाँ पे कोई खतरा हो सकता है। चलो यहाँ से चलते हैं। जमीन के अंदर से क्या निकलेगा, इसके लिए पार्ट 2 देखें।